तो देख सकते हैं ऐसा चमचमाता ऑफर लेके आए भैया आए थे हमारे पास। भैया ने कराया अपना फोन रिपेयर, वो भी ऑफर प्राइस में, बोस मोबाइल सेंधवा पे। यहाँ ऑफर प्राइस में डिस्प्ले तो डलती है, साथ में फ्री गिफ्ट भी मिलता है। भैया कैसा लगा आपको? बढ़िया लगा। मोबाइल कैसा रिपेयर हुआ आपका? बढ़िया। और प्राइस कैसा था? बड़ा वापस लेना। प्राइस कैसा था भैया? मार्केट से कम प्राइस है, मार्केट से कम प्राइस में दे रहे, ऊपर से गिफ्ट भी दे रहे। तो भैया आओ बोस मोबाइल पे, यहाँ आपके सभी फोन रिपेयर हो जाएंगे। बिल्कुल जगमगाता चमचमाता ऑफर चालू है।